भाई साहब, भाई एरोप्लेन में शायद बिजी हो गए। अब भाई 4 ऐसे प्लेयर देखे तो लौंडे आने वाले हैं। अरे हाँ 5। भाई लौंडे काफी अमीर लौंडे थे। सब यही मतलब खत्म प्लेयर ही हो प्लेयर जाएगा लेके लग आ रहा गए। है। भाई ड्रॉप ही ड्रॉप लूट लो। इधर से आ जाए Marked a कोई, location. ध्यान रखना। वही एरोप्लेन देख कैसे आ रहे हैं। एक वही तो जा रही है देख एक रहा जा रही हूँ, एक जा रहा है 2 आ रहे हैं। है। इनको तुझे क्या काफी दिन लगता है हो गए बंदे बैठे आएंगे? आराम करते हुए। अरे आगे लौंडा, फेल दिस। पेडलिस। अबे बूस्टर लगा लेना सुनील। ये अंधविश्वास है। अंधविश्वास था। मुझे याद ही नहीं आते फाइट में। आ रहा गाड़ी आ रहा। कहीं से भी आए। बूस्टर वूस्टर लगा ले। साला हमारे ऊपर तो एक भी नहीं है। भाई इतना ड्रॉप। डीबीएस। डीबीएस चलाया जाए आज। साले डीवीएस जरूर चला ले तू। चूतिया कर लगती है मुझे ये, ठक ठक करती है बस, इसका कुछ नहीं है। कितना डैमेज है इसका? एक गाड़ी फोड़ के देख ले, पता लग जाएगा। बंदे डीवीएस सोचे छोड़ा। इनको, इनको जाने दे फिर लूटेंगे, क्योंकि इतना कौन लूटेगा। कुछ ना कुछ तो मिलेगा। हाँ ये तो है। भाई कोई नहीं है अबे, सिर्फ 4 बंदे, एक स्क्वाड बचा है। बच्चा फ्लेयर वो चला भाई, दो। Watch out! एक और। चोद भाई, क्या गेम है ये। सुसाइड कर लो। और ले भाई, वो ड्रेस गायब हो गया मेरी। कपड़े गायब हो अबे जाते जाओ हैं क्या? प्लेयर पे जाओ, जल्दी खत्म करो बे मैच। साला इतना प्लेयर भाई, कौन, कभी नहीं देखा भाई मैं। भाई इसमें ऐसा शायद ही कोई जो स्क्वाड होगी जिसमें प्लेयर ना हो, तुम में जितने भी तुम मारे हो। भाई सरकारी पे तो कोई गया ही नहीं होगा, सब प्राइवेट अपना अपना मंगा रहे हैं। इन बंदों की फटने वाली है अभी। थोड़ा उस पे चला है। ओपन में 2 बंदे हैं, 2 ही नहीं है इसमें। ये ब्रेक नॉक। एक और है वहीं, दे साले को इसको। बॉडी है। अबे स्लैम कर दो इस पे। अरे तो जाओ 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 जाओ, उठो हो गया, उठो 2 उठो। बंद हो गए। गाड़ी फूटी पड़ी अबे ज्यादा। गाड़ी फोड़ दी साले। गुस्सा मैं देता हूँ, कवर दूंगा जाओ। अरे इसके साइड से जाओ ना, डाउन टू इस साइड से। 9294। अब इनकी फटेगी और। अरे इतना नेड मारना। भाई एक और नॉक कर दी इसने भाई। अबे रिलोड ही मारता हूँ। सिंगल टैप। एक एक और और। भाई, एक ही बचा गुस्सा।
हो गया भाई। भाई क्या ही सीढ़ियों में इनका। दिख रहा था बंदा भाई। वो सोच रहे कोई नहीं देख सकता है, पता नहीं यार खिड़की है छोटी सी। तो दो गोली चलाने का गुस्सा गुस्सा होता है तो। तेरे को एक बंदे का फ्रेंड रिक्वेस्ट पक्का आया होगा, देख। जिसको साले को मैं हॉल पे गालियां दिया था ना, वही था वो।